एक बार दो गायें चारा खाने के लिए गौशाला गईं। वहां पहुंचने पर अपनी नान में उन्हें एक कुत्ता बैठा हुआ दिखाई दिया। गायों को देखकर कुत्ता जोर जोर से भौंकने लगा। उसे लगा कि भौंकने से गायें डरकर भाग जाएंगी। उनमें से एक गाय ने कुत्ते से कहा, देखो भाई, हमें भूख लगी है, हमें घास खा लेने दो, ये हमारा भोजन है। गाय की बातें सुनकर कुत्ता चिढ़ गया। वो और जोर जोर से भौंकने लगा। बेचारी गायें वापस लौट आईं। बाद में एक गाय जाकर एक बैल को बुला लाई। बैल ने कुत्ते से कहा, अरे भाई, तू तो घास खाता नहीं, ये गायों का चारा है, तू यहाँ से चला जा। पर बैल की बात का कुत्ते पर कोई असर नहीं हुआ। वह जमकर वहीं डटा रहा। यह देखकर बैल को गुस्सा आ गया। वह जोर जोर डकारने लगा। अपने सींग तानकर वो कुत्ते पर वार करने के लिए तैयार हो गया। कुत्ते ने देखा कि बैल गुस्से में है, इसलिए वह तुरंत दुम दबाकर भाग खड़ा हुआ। शिक्षा: दूसरे की चीज पर अधिकार जताना अच्छा नहीं।